तो इस बुलेट में लगा हुआ है छोटा पंजाब मेरी पंजाब, देखिए आप देख सकते हैं। इधर हम लगाने जा रहे हैं K-Indori ओरिजिनल। अभी इसकी साउंड सुनाते हैं आपको लगाने के बाद। यह मेरी पंजाब K-Indori ओरिजिनल। दोस्तों क्या हाल चाल, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। और भैया ये K-Indori लेने आए थे मेरे पास में, जो कि मैंने इनका लगवा दिया। अब इनका क्या रिव्यू है वो आप देखो। और जब भी K-Indori लेना हो तो मेरा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, यूट्यूब पर जब आप वीडियो देखोगे उसके डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स है। आप कमेंट में मांगोगे, कोई डिटेल्स कमेंट में नहीं मिलेगी। प्लीज़ आप वीडियो देखना जानते हो तो उसका डिस्क्रिप्शन भी चेक करना सीखो। अगर नहीं आता किसी से पूछ लो। बहुत सारे लोग कमेंट्स में नंबर मांगते, तो ठीक है आप मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल ले सकते हैं। और मुझे K-Indori जो भी है इसका स्क्रीनशॉट देना और व्हाट्सएप लिंक पर मुझे शेयर करना और मुझे बताना, आपके मैं डिलीवर आपके घर तक कराऊंगा। तो फ्रेंड्स ये भैया आए मेरे पास, इन्होंने Indori साइलेंसर लगा लिया है और इसकी मैं साउंड सुनाऊंगा। जैसे कि आप लोग बोलते हो कि Indori की कौन सी साउंड होती है, आज मैं आपको सुनाने वाला हूँ। तो भैया मेरे पास आए थे यहीं दिल्ली में मेरे ऑफिस पर, तो ये आइए इनसे पूछते हैं कैसा एक्सपीरियंस रहा। हाँ भैया। सबसे पहले तो मैं बिल्ला भाई का तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा, जो कि इन्होंने मेरे लिए जो स्पेशली टाइम निकाला, क्योंकि आज इनकी तबीयत भी ठीक नहीं थी और दरअसल ये वैसे भी बहुत बिजी रहते हैं। तो मैंने जो है इनसे Indori साइलेंसर लगवाया है, जो कि K-Indori है। और उसका साउंड सुन के बिल्कुल मुझे बहुत अच्छा लगा, जैसा मुझे साउंड चाहिए था वैसा मुझे मिला और बहुत अच्छा लगा। और उसके लिए आपके एक बार फिर से बिल्ला भाई को धन्यवाद। भैया आपका धन्यवाद कि आप मेरे पास आए, आपने भरोसा किया, जैसा आपको मैंने बोला था वैसा ही निकला ना साइलेंसर। तो हाँ जी, तो चलिए मैं इसका साउंड सुनाता हूँ। ओरिजिनल K-Indori है ये। कोई ये जो मार्केट में लोग कोई भी निशान लगाकर या मार्क लगाकर बेच रहा है नकली, आपको इसके वेट से और क्रोम से पता चल जाए। इसकी सबसे बड़ी पहचान है इसका वेट और इसका क्रोम। और जिनको मैंने डिलीवर कर चुका हूँ उनको पता है कि कैसा एक्सपीरियंस रहा। आप इसका क्रोम देख सकते हैं धूप में कितना चमक रहा है। ये बाकी ये फिंगरप्रिंट्स आ गए, इस पर कुछ उंगली के निशान आ गए, तो ये थोड़ा हो गया। बाकी इधर से आप देखिए कितना शाइनी है। फॉर रॉयल एनफील्ड लिखा होता है और इधर K-Indori ट्रेडमार्क लिखा होता है। इसमें बहुत नकली आ रहा है, वो आपको इसके आयरन की थिकनेस से ही पता चल जाएगा। देखिए इसकी शीट कितनी मोटी है, ये आपको इसकी क्वालिटी क्रोम और वेट से पता चल जाएगा। 4-4.5 किलो के करीब इसका वेट होता है। ये मैं आपको इसका क्लियर बढ़िया साउंड सुनाता हूँ। देखिए ये है कुछ इसकी साउंड। देखिए बिल्कुल ओल्ड बुलेट वाली साउंड है इसमें, बिल्कुल ओल्ड बुलेट वाली साउंड। थम्स आपको इसमें ठीक सुनाई देंगे, एक एक थम क्लियर सुनाई देगा। भैया आए थे मेरे पास मेरे ऑफिस पर, लगवा लिया इन्होंने, इनका मैंने लगवाया है, मज़ा आया इनको। बाकी फ्रेंड्स मंगाना हो तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, मेरा व्हाट्सएप लिंक, इंस्टाग्राम लिंक सब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। ये इलेक्ट्रा है 2014 मॉडल, इसके अंदर ये लगा हुआ है। बाकी आपने साउंड सुन ली। जब भी ऑर्डर करना हो मुझे बताना, आपको यही क्वालिटी मिलेगी, कुछ भी अलग नहीं मिलेगा, सेम एग्जैक्ट यही बढ़िया क्वालिटी मिलेगी। थैंक यू। बिल्ला ब्लिंग चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। About this classic K-Indori silencer with the classic plate, और ये BS6 का राउंड बैंड पाइप सिल्मन का बिल्ला ब्लिंग भाई से ख़रीदा था और इसकी आवाज़ इज़ क्वाइट सेटिस्फैक्टरी। 6 महीने हो गए मेरे को इसको लगाया हुआ। अमेजिंग परचेज़ एंड बहुत अच्छा रिव्यू है इसका मेरी तरफ से। K-Indori।